नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका भोपाल योगा केंद्र पर। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा, जैसे अभी सर्दी का मौसम चल रहा है तो सर्दी बहुत ज़्यादा लग रही है, बहुत अधिक शरीर में ठंड लग रही है। तो उसके लिए एक बहुत अच्छी मुद्रा है जिसका नाम है, ये एक हस्त मुद्रा है, इसका नाम है लिंग मुद्रा। इसका अभ्यास आपको प्रतिदिन 24 मिनट करना होता है। पुरानी से पुरानी सर्दी खांसी भी ये ठीक कर देती है। ठीक है, आपको सर्दी खांसी से भी बचाएगी और आपका वजन भी कम करती है। तो इस तरीके से आप बैठ जाए और पद्मासन में भी आप बैठ सकते हैं। ठीक है, आप दोनों हाथों को इस तरीके से सामने लाए, उंगलियों को आपस में इस तरीके से मिला लीजिए। लेफ्ट हैंड जो है थंब को आपको इस तरीके से ऊपर रखना है। ठीक है, लेफ्ट वाले थंब को आपको जो है ऊपर रखना है। तो लेफ्ट वाले को ऊपर रखा इस तरीके से।